फिर दूसरा से प्रारंभ। मंगल प्रदोष व्रत कथा प्रारंभ करने जा रही हूँ। जो भूल चूकों से क्षमा करें। जब भी मंगलवार को प्रदोष व्रत हो तो उसे मंगल प्रदोष व्रत कहा जाता है। इस व्रत को करने से रण रोग की मुक्ति मिलती है। मंगल प्रदोष व्रत की कथा प्राचीन काल में एक नगर में एक बुढ़िया रहती थी। उसके पुत्र का नाम मंगलिया था। उस बुढ़िया को हनुमान जी पर बड़ी श्रद्धा थी। वह मंगल प्रदोष का व्रत किया करती थी। इसके अलावा वह मंगल को ना तो घर लिपती थी और ना ही मिट्टी खोदती थी। इस प्रकार से कई वर्ष व्यतीत हो गए तो हनुमान जी ने सोचा कि आज इस बुढ़िया की परीक्षा ली जाए। वे साधु का वेश बनाकर उस बुढ़िया के दरवाजे पर पहुंचे और बोले, उन्होंने कोई हनुमान का भक्त है जो हमारी इच्छाओं को पूर्ण करे। यह सुनकर बुढ़िया बाहर आई। उसने पूछा, महाराज क्या आज्ञा है? वह साधु बोले, मैं बहुत भूखा हूँ, भोजन करूंगा, तू थोड़ी सी जमीन लीप दे। वह बुढ़िया दुविधा में पड़ गई। फिर हाथ जोड़कर बोले, हे महाराज, जमीन लीपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त आप जो भी काम बताएंगे वह मैं अवश्य करूंगी। साधु बोले, तू अपने बेटे को बुला दे, मुझसे औंधा लिटाकर उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। यह सुनकर बुढ़िया विचार में पड़ गई, लेकिन फिर भी उसने मंगलिया को बुलाकर साधु महाराज के हवाले कर दिया। उस साधु ने मंगलिया को औंधा लिटाकर उस पर आग जलाई। बुढ़िया के सामने ही उस आग पर भोजन बनाकर भोजन किया। फिर उस साधु ने बुढ़िया से अपने बेटे मंगलिया को पुकारने को कहा। वह बुढ़िया बोली, हे महाराज, मेरे हृदय और ना दुखाओ। लेकिन साधु ना मानने पर उस बुढ़िया को मंगलिया को पुकारना पड़ा। बुढ़िया की पुकारते ही मंगलिया बाहर से हंसता हुआ दौड़कर आया। मंगलिया को जीवित देकर बुढ़िया को बड़ा आश्चर्य हुआ। वह साधु के चरणों में गिर पड़ी। तब साधु ने उसे अपने असली स्वरूप के दर्शन दिए। हनुमान जी के साक्षात दर्शन पाकर वह बुढ़िया जीवन सफल हो गया। हनुमान जी ने उस बुढ़िया को वरदान दिया, तुम्हारा यह पुत्र तुम्हारी सेवा करेगा तथा तुम्हारे सभी दुखों को दूर करेगा, तुम्हारी कीर्ति फैलाएगा। इस प्रकार मंगल प्रदोष का व्रत करके उस बुढ़िया के सारे दुख दूर हो गए। इस प्रकार मंगल प्रदोष व्रत की कथा समाप्त हुई। जो भूल चूकों से क्षमा करना, हाथ जोड़ के शिवाय क्षमा प्रार्थना की विनती करते हो। जो भूल चूकों से क्षमा कर। मंत्रहीन, क्रियाहीन, भक्तिहीन, स्वरीश्वर यथा नवा पूछते पत्थु तथा क्षमा